हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में गाइस हम देखेंगे कि हमारे टाइपिंग में कुछ बदलाव आया है कि नहीं। तो बिल्कुल बदलाव आया है मेरे भाई। तो देरी किस बात की, चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो ये रही गाइस आज की स्पीड 38 वर्ड पर मिनट, जो हमारी पिछले वीडियो से 3 वर्ड पर मिनट ज़्यादा है। तो गाइस अगर आपकी टाइपिंग स्पीड भी नहीं बढ़ रही है तो थोड़ा मेहनत कीजिए गाइस, आपकी टाइपिंग स्पीड में भी बदलाव ज़रूर आएगा। और गाइस सिर्फ 10 लाइक्स का टारगेट है, तो आप लोग इसे कंप्लीट करवा दो। और गाइस आज के ज्ञान की बातें ये है कि जो हमारे एशिया और यूरोप महाद्वीप है, जिन्हें हम यूरेशिया भी कहते हैं, तो इन दोनों को जो नदी और पर्वत अलग करती है, तो इन दोनों का नाम बिल्कुल सेम है। अच्छा। पर्वत का नाम यूराल पर्वत और नदी का नाम यूराल नदी। तो गाइस कैसी लगी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।